إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین یہ رجب کا مہینہ چل رہا ہے اور آپ سب کو اس بات کا اچھی طرح سے علم ہے کہ رجب کا یہ مہینہ ان چار محترم مہینوں میں سے ایک ہے جس کی حرمت کے تعلق سے کتاب و سنت میں بات ذکر کی گئی ہے اور یہ باتیں آپ کے سامنے ذی‌الحجہ کے مہینے میں بھی آتی ہیں محرم کے مہینے میں بھی آتی ہیں کہ یہ چار محترم مہینے ذی‌قعدہ ذی‌الحجہ محرم اور یہ رجب کا مہینہ رجب کے مہینے کے تعلق سے اور کوئی چیز ثابت نہیں بس اتنی ہی سی بات ہے کہ رجب کا مہینہ یہ محترم مہینوں میں سے ایک ہے چار محترم مہینوں میں سے ایک ہے یہ چیز کتاب و سنت سے ثابت ہے بقیہ رجب کے مہینے کے تعلق سے الگ سے کوئی اور فضیلت کہیں بھی کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے اور نہ ہی اس مہینے میں کسی خاص عمل کے تعلق سے کوئی چیز ثابت ہے اور چونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہے کہ آپ سب لوگ اس طرح کی کسی بھی چیز سے محفوظ ہیں یعنی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ میں سے کسی کے اندر بھی رجب کے مہینے میں اس طرح کی جو بدعتیں بعد میں ایجاد کر لی گئی ہیں تو وہ سب بدعتیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ محفوظ ہیں ان سے اسی لیے ان چیزوں کو ذکر کرنے کی کوئی ضرورت خطبے میں محسوس نہیں ہوتی ہے کیونکہ پہلے سے ہی آپ اسے جانتے بھی ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے اس سے محفوظ بھی ہیں اللہ تعالیٰ کا کرم ہے یہ اسی کی مہربانی ہے کہ اسے محفوظ رکھا ہے تو رجب کے مہینے کے تعلق سے یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی اسی لیے میں نے رجب کے مہینے کے تعلق سے اس جو ہے ہفتے کا اس جو ہے جمعہ کا جو خطبہ ہے ٹاپک یہ نہیں ہے آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے جو ہم سب کے لیے بہت اہم چیز ہوتی ہے اور ہم سب کو اس کی ضرورت ہوتی ہے آج صحابہ کرام میں نیکیوں میں آگے بڑھنے کا جو جذبہ تھا نیکیوں میں آگے بڑھنے کا یعنی کوئی بھی جو ہے نیکی ہو نیکی کے کام میں دوسرے سے آگے بڑھ جائے ہم یہ جو صحابہ کرام کے اندر یہ جذبہ تھا اسپرٹ کہہ لیجئے آج کے زمانے کے لحاظ سے تو یہ چیز ہے جو ہمارے اندر پیدا ہونی چاہیے اور آج کے خطبے میں اسی کے تعلق سے باتیں آپ کے سامنے چند رکھی جائیں گی چند حدیثیں جو ہے آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی سب سے پہلی حدیث جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس مسئلے میں وہ بڑی مشہور حدیث ہے کہ ذہب اہل الدسور بالاجور ذہب اہل الدسور بالاجور ایک مرتبہ صحابہ کرام کی ایک جماعت جو
बड़े जो है गरीब थे, मिस्कीन थे, जिनके पास दौलत नहीं थी, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर के वो ये अर्ज करते हैं। ये उनका जज्बा है, सिर्फ नेकी का जज्बा, उसको देखना है इस मसले क्या करके ये अर्ज करते हैं कि ज़हब अहलुद्दुसूर बिलउजूर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो माल वाले हैं, मालदार हैं, वो सहाबा जिनको अल्लाह ताला ने माल से नवाजा है, ये लोग तो पूरे अज्र समेट के लेके चले, हमारे लिए तो कुछ बचता ही नहीं, ये तो हमसे बड़े आगे बढ़ गए। तो वो जज्बा था उनको, ये जज्बा जो है सिर्फ नोट करने का है जो है कि ये आकर के वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिक्र करते हैं कि ज़हब अहलुद्दुसूर बिल उजूर। ये हदीस इसी लफ्ज के साथ बड़ी कसरत से पेश भी की जाती है कि ज़हब अहलुद्दुसूर बिल उजूर, कि माल वाले अज्र लेके चले गए, माल वाले अज्र समेट लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताज्जुब, ऐसी बात क्यों कह रहे हैं ये? तो आपने कहा कि वमाज़ाक, ऐसा क्या है, क्यों ऐसी बात कह रहे हो? तो कहा कि ऐसा इसलिए है कि जैसे हम नमाज पढ़ते हैं वो भी नमाज पढ़ते, हम रोजा रखते हैं वो भी रोजा रखते, यानी जितनी भी बदनी इबादत होती है, इसको अरबी में जो कहा जाता है वो अल इबादत अल बदनिया कहते हैं, यानी फिजिकल जिसका ताल्लुक होता है जिस इबादत का, आदमी अपने जिस्म की मेहनत से उसको अदा करता है। तो कहा कि ये जितनी भी जिस्मानी इबादत हैं इसमें तो हम और वो दोनों बराबर हैं, हम भी नमाज पढ़ते हैं वो भी नमाज पढ़ते हैं, हम भी रोजा रखते हैं वो भी रोजा रखते हैं, लेकिन ऐसी भी कुछ इबादत है जो वो करते हैं हम नहीं करते, वो जकात देते हैं हम जकात नहीं देते, वो अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करते हैं, जितनी भी माली इबादत है सब इसमें शामिल हो जाती है। वो इबादत जिनका ताल्लुक माल से है, जाहिर सी बात है कि जिनके पास माल होता है वही वो इबादत अदा करते हैं। कहा वो उम्रा करते हैं हम उम्रा नहीं कर सकते, वो हज करते हैं हम हज नहीं कर सकते, ज़कात अदा करते हैं हम ज़कात नहीं दे सकते, गरीबों मिस्कीनों पर खर्च करते हैं हम नहीं कर सकते। और आज के दौर में तो और भी बहुत से मसारिफ हैं, क्योंकि आज लोगों की ज़रूरतें माल से ज़्यादा जुड़ गई हैं, आज हर काम के लिए आदमी को पैसे की ज़रूरत होती है। आज मस्जिद भी तामीर करनी है तो मस्जिद की तामीर के लिए क्या चाहिए? पैसा चाहिए। तो कौन पैसा खर्च करते हैं? जिनके पास माल है वो पैसा खर्च करते हैं। अल्लाह के वो नेक बंदे भी हैं, ऐसे भी लोग होते हैं कि पूरी मस्जिद कोई एक बंदा अल्लाह का बना देता है, तो जाहिर सी बात है कि वो पूरा अजर उसी को मिलेगा। और ऐसा भी होता है कि अल्लाह के नेक बंदे मस्जिदों की ताबीर में हिस्सा लेते हैं, जितना उनसे होता है हिस्सा लेते हैं, जिसके पास भी माल होता है वो हिस्सा लेते हैं। आप भी जब भी जो है जाते हैं तो मस्जिद का ताउन करते हुए जाते हैं, तो सब लोग हिस्सा लेते हैं। तो ये सब खर्च करना हुआ, उस जमाने में मस्जिद का खर्चा नहीं होता था, आज के जमाने में मस्जिद का भी खर्चा होता है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही थी कि मम बना लिल्लाहि बैतन बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नत, कि जिसने अल्लाह के लिए घर बनाया अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा, जब ये बात कही थी तो उस वक्त पैसा लोग नहीं खर्च करते थे मस्जिद बनाने के, बल्कि मस्जिद खुद आकर के खड़े होकर के उसके जो भी ईंट गारे जो भी होता था खुद काम करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी की तामीर ऐसे ही की थी, वही उसका मतलब। लेकिन अब मस्जिद की तामीर पैसे से होती है, पैसे की जरूरत पड़ती है, तो अब ये पूरा खर्चा कौन देता है? जिनके पास दौलत होती है वही देते हैं, वही लोग उसमें जो है मदद करते हैं, या पूरे जो है एक आदमी पूरी मस्जिद का खर्चा उठाता है, सारी चीजें जो है करते हैं लोग। तो ये क्या है? ये जो भी अजर है इसका, और इसका अजर बहुत ज्यादा है, इसका अजर बहुत ज्यादा है।
तो ये पूरा अजर किनको चला जा रहा है? जो लोग भी माल वाले हैं, दौलत वाले हैं, उनको ये अजर चला जा रहा है। ये सहाबे किराम, जो सहाबा जिनके पास दौलत नहीं थी, जिनके बारे में आप जो है आज की जबान में कहते हैं कि हैंड टू माउथ, जो इतना ही उनके पास होता है कि गए कुछ काम किया, हाथ में पैसे आए, खाने की चीज खरीदी और खा लिया, बस इतना ही जो है उनके पास अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के लिए कुछ नहीं होता। और ऐसे सहाबा कराम थे, बड़ी तादाद में ऐसे सहाबा कराम थे। तो ऐसे सहाबा को ये फिक्र लाहिक हुई कि हमारा अजर तो बहुत कम है और हमारे मुकाबले में उनका अजर जो कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, मालदार सहाबा है, उनको अजर बहुत ज्यादा मिल रहा है। ये एक सोच थी मेरे भाइयों उनकी, और नेकी का एक जज्बा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो उनसे उसी वक्त ये बात कह देते थे कि ठीक है, कोई बात नहीं है, आपके पास जितनी ताकत है उतनी जो है आप उतना अमल कीजिए। उनको अल्लाह ने जितनी ताकत दी है वो उसके लिहाज से अमल करते हैं। हर एक को यही बात कही जाती है कि अल्लाह ताला ने आपको जितना दिया है उसी में आप अल्लाह के रास्ते में खर्च भी कीजिए और जो भी बनता है आपसे जो है वो कीजिए। लेकिन आपने ये बात नहीं की, आपने सिर्फ उनके जज्बे की कदर की। जो ये जज्बा पैदा होना है मेरे भाई, इस जज्बे की जरूरत होती है। ये स्पिरिट है नेकी की, जो ये जज्बा अगर पैदा होता है कि हमें आगे बढ़ करके नेकी के कामों में हिस्सा लेना है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये नसीहत की कि अच्छी बात है, मैं तुम्हें एक ऐसा अमल बताता हूं कि अगर तुम ये अमल करते रहे तो तुम्हारे अज्र के बराबर कोई नहीं पहुंचेगा, मगर यह कि कोई आदमी यही अमल करना शुरू कर दे तो जो भी वो अमल करेगा उसको अज्र मिलेगा। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जज्बे की कदर करते हुए उनको ये जो भाई बात आपने सुझाई और ये कहा कि ऐसा करो कि नमाज के बाद जब तुम सलाम फेर करके फारिग होते हो तो नमाज के बाद के अज़कार में आपने ये बात जिक्र की कि आप 33 मरतबा यानी 33 टाइम अल्लाहु अकबर, 33 टाइम जो है अल्हम्दुलिल्लाह, 33 टाइम आप सुभान अल्लाह, एक मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह, या बाज़ रिवायतों के लिहाज से अल्लाहु अकबर 34 टाइम, पूरा मिला करके 100 जो है 100 टाइम, ये कहा कि ये जिक्र कर लिया करो। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारा मकाम और मरतबा इतना ऊंचा हो जाएगा, इतना ऊंचा हो जाएगा कोई वहां तक पहुंच नहीं पाएगा। आपकी तरबियत का अंदाज भी बड़ा उम्दा था, बड़े उम्दा अंदाज में आपने तरबियत फरमाई उनको। आपने ये हिदायत फरमाई कि आप ये काम कीजिए, नेकी का आप काम ये कीजिए, आप इसमें किसी पैसे की कोई जरूरत नहीं है, आप ये काम कीजिए। उन्होंने वो काम करना शुरू किया, हर फर्ज नमाज के बाद बैठ करके वो ये जिक्र करते थे। सहाबे किराम में जो नेकी का जज्बा था वो किसी एक सहाबी के साथ खास नहीं है या चंद सहाबा के साथ खास नहीं है, वो हर सहाबी में वो जज्बा होता था। मालदार सहाबा ने जब ये देखा कि ये लोग नमाज के बाद बैठे रहते हैं तो ये बैठ करके क्या करते हैं, क्यों बैठते हैं, उनको इसकी खोज शुरू हुई। ये किसी के पीठ पीछे उसकी बुराई करने के लिहाज से नहीं, जो हमारा मामला होता है हमारी पूरी ताकत किसके पीछे लगती है कि कौन क्या कर रहा है, वो इस मामले में कि कहीं ये हमारी कोई बुराई तो नहीं कर रहा है, ये कोई ऐसा काम तो नहीं कर रहा, वैसा काम तो नहीं कर रहा, क्या कर रहा है ये, हमारी पूरी कोशिश जो इसमें होती थी। लेकिन उनकी ये कोशिश होती थी कि ये कोई नेकी का ऐसा काम तो नहीं कर रहे हैं जिसमें हम उनसे पीछे रह गए, ये असल उनकी सोच थी। जो ये चीज ये पैदा होने, ये सोच पैदा होनी चाहिए। तो मालदार सहाबा को ये फिक्र हुई कि ये लोग बैठते क्यों हैं, यानी उनके जहन में ये बात आई कि जरूर ये कोई नेकी का काम करते होंगे बैठ करके। उनके दिल में ये बात नहीं थी कि ये बैठे कोई साजिश करते होंगे, कुछ बुराई कुछ प्लानिंग कर रहे होंगे उसके बारे में, कुछ न कुछ ऐसी नेकी कर रहे होंगे जो नेकी हमें से छूट जा रही है। उन्होंने पूछा इसके बारे में
تو لوگوں نے بتا دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ ہدایت فرمائی ہے. اس کے بعد انہوں نے بھی فرض نمازوں کے بعد بیٹھ کر کے یہ ذکر کرنا انہوں نے بھی شروع کر دیا, کیونکہ وہ پیچھے تو نہیں رہ سکتے تھے. یہ ذکر انہوں نے بھی شروع کر دیا. یہ چیزیں ہیں تھوڑی سیکھنے کی ہمارے لیے. میں اپنے ان تمام بھائیوں سے یہ بات کہتا ہوں, جمعے کے دن بھی ہوتا ہے, اس کے علاوہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ سلام پھیرتے ہی فوراً نکل جاتے ہیں. جن کو کوئی ضرورت ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے وہ جانا چاہتے ہیں, کوئی پابندی نہیں ہے اس کی, لیکن اگر جو ہے سلام پھیرنے کے بعد تھوڑی دیر بیٹھ کر کے یہ ذکر, کوئی بہت جو ہے زیادہ وقت نہیں لگتا اس میں, اور کوئی مشکل عمل بھی نہیں ہے میرے بھائی, ہر کوئی بڑی آسانی سے کر سکتا ہے, کہ تھوڑی دیر بیٹھ جائیں فرض نماز کے بعد اور یہ ذکر کریں, اس کی پابندی کریں میرے بھائی. کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اتنا اجر اس کا کہ وہی شخص اس اجر کو پہنچے گا جو یہ عمل کرے گا, ورنہ اور چاہے جتنا بھی عمل کر لے اس کو نہیں پہنچے گا. آپ نے یہ بات کہی تھی. تو بہرحال بات اس حدیث میں یہ ہے کہ پھر مالدار صحابہ نے بھی یہ کرنا شروع کر دیا, ان کا بھی یہ معمول بن گیا کہ وہ بھی فرض نمازوں کے بعد یہ ذکر کرنے لگے. اس کے بعد پھر جو ہے جو غریب صحابہ تھے ان کو یہ پریشانی پھر لاحق ہوئی کہ یہ پھر ہمارے جو ہے برابر ہو گئے, اور جیسا ہم کر رہے ہیں ویسا یہ بھی کر رہے ہیں, اور ان کی وہ نیکیاں جو مال سے تعلق رکھتی ہیں, یعنی اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے سے تعلق رکھتی ہیں, ان نیکیوں میں تو ہم ان سے پیچھے ہو گئے. پھر آ کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے یہی درخواست پھر کی. تو اب اس موقع پر آپ نے جو بات تھی وہ بات ان کے سامنے کلیئر کر دی, کہا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے, اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. اب اس کے بارے میں آپ لوگ مت سوچئے, یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے جس کو چاہتا ہے نوازتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا ان کے اوپر فضل ہے. اس کے بعد ایک دوسری حدیث, یہ صحابہ کے جو سوچنے کا انداز تھا اس کو بتانے کے لیے ایک دوسری حدیث آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راستے سے گزر رہے تھے تو ایک بڑے مشہور صحابی حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ ان سے راستے میں ملاقات ہو گئی. تو سلام کرنے کے بعد پوچھا کیف انت یا حنزلہ, کیا حال چال ہے بتاؤ, کیا ہے معاملات آج کل. یہ طریقہ ہے کہ سلام کے بعد آدمی خیر خیریت پوچھتا ہے, حال چال پوچھتا ہے, آپ بھی کرتے ہیں, اور یہ ایک اسلامی طریقہ ہے کہ جب بھی کسی سے ملاقات ہوتی ہے تو سلام دعا ہم اردو میں کہتے ہیں, یعنی جو ہے سلام بھی کرتے ہیں اور حال چال بھی پوچھتے ہیں. تو یہ اسی زمانے سے چیز چلی آ رہی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے پوچھا کیف انت, کیا حال ہے آپ کا. تو انہوں نے کہا کہ نافق حنزلہ, یہ جو ہے سوچ دیکھیے, جو ہے اس حدیث کو پیش کرنے کا مقصد وہ صحابہ میں نیکی کا جو جذبہ ہے وہ جو ہے, انہوں نے کیا کہا, نافق حنزلہ, حنزلہ تو منافق ہو گیا, مجھے یہ فکر کھا رہی ہے کہ کہیں میں منافق تو نہیں ہو گیا ہوں. ان کو بڑی جو ہے یہ فکر. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بڑے مشہور صحابی ہیں, یہ حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کو غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے, یعنی یہ جب جنگ کے میدان میں گئے تھے, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک عام اعلان کر دیا گیا کہ سب کو جنگ کے میدان کے لیے جانا ہے, تو یہ بیچارے, اس وقت ان کی نئی نئی شادی ہوئی تھی اور اپنی بیوی کے ساتھ تھے بستر پر, اپنی بیوی سے ہم مستری کر رکھی تھی, اور اسی حالت میں وہ جو ہے جنگ کے میدان کے لیے چلے گئے تھے, لڑنے کے لیے چلے گئے تھے, اور اس میں وہ شہید بھی ہو گئے تھے. اب کسی کو تو پتہ نہیں تھا یہ
اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ انتظام کر دیا کہ فرشتوں کو بھیج کر کے ان کے جو جنازہ تھا ان کا فرشتوں سے کہا کہ آپ ان کو غسل دے دو، اور اس طرح سے ان کو غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے، یعنی یہ وہ صحابی ہیں جن کو فرشتوں نے ان کے مرنے کے بعد غسل دیا تھا۔ تو یہ وہ صحابی، یہ کیا کہتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ نافق حنزلہ، حنزلہ تو منافق ہو گیا۔ کہا یہ بات کیوں کہہ رہے ہو؟ کہا کہ اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے اندر اپنے دل کی بات یہ کہہ رہا ہوں آپ سے کہ جب ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہوتے ہیں، آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اور آپ جو باتیں ہم سے پیش کرتے ہیں تو اس سے ہمارے ایمان کی کیفیت بڑی جو ہے بڑی اونچی ہو جاتی ہے، اور ہمارا جو شعور ہوتا ہے دین کے تعلق سے، ایمان کے تعلق سے، یہ بڑا ہی ہائی ہوتا ہے اس وقت۔ لیکن جب ہم بچوں میں آتے ہیں، اپنے گھر آتے ہیں، بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کھیل کود کر لیتے ہیں، بیوی کے ساتھ رہتے ہیں، ہنسی مذاق کھیل کود کر لیتے ہیں، اپنی تجارت میں لگ جاتے ہیں، اور تجارت کے کاموں میں جب مشغول ہو جاتے ہیں تو ہماری وہ کیفیت نہیں رہتی جو کیفیت دل کی اور ایمان کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب رہتے ہیں جو کیفیت ہوتی ہے، وہ جب گھر کے کاموں میں رہتے ہیں تو وہ کیفیت نہیں ہوتی ہے۔ ان کو اس کی فکر ہوئی کہ تو منافق ہو گیا، میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہیں تو کچھ اور حالات ہوتے ہیں، جب اکیلے جاتے ہیں تو کچھ اور حالات ہوتے ہیں، یہ تو ہمارے حالات الگ الگ ہو گئے، گویا کہ ہم منافق ہو گئے۔ یہ فکر تھی ان کو، یہ صحابہ کرام یہ سوچتے تھے۔ میرے بھائیوں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں کتاب الایمان میں یہ بات ذکر کی ہے۔ ایک بڑے مشہور جو ہے تابعی ہیں، ان کی بات نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ادرکت 30 من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میری ملاقات 30 صحابہ سے ہوئی ہے، 30 صحابہ سے میری ملاقات ہوئی، کہا کہ اور میں نے سارے صحابہ کو یہ پایا کہ وہ ہمیشہ ایمان کے معاملے میں بہت ڈر محسوس کرتے تھے۔ اصل نیکی کا جذبہ آدمی میں جتنا زیادہ ہوتا ہے اتنا ہی اس سے ڈر لگتا ہے، کہیں کچھ کمی تو نہیں ہو جا رہی ہے مجھ سے، کہیں ایسا تو نہیں کہ گھر میں جب ہم رہتے ہیں بیوی بچوں کے ساتھ تو کچھ کمی تو نہیں ہو جا رہی ہے ہم سے، جب ہم اپنی تجارت میں لگے ہوتے ہیں تو کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم سے کچھ کمی ہو جا رہی ہے، کچھ کوتاہی ہو جا رہی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب رہتے ہیں تو وہاں تو ایمان بڑا ہائی رہتا ہے۔ یہ جو سوچ تھی، جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے انہوں نے یہ سوچ اپنی رکھی، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں حنزلہ یہ جو تم بیان کر رہے ہو یہ تو میرا بھی حال ہے، اگر یہی مسئلہ ہے تمہارا، یعنی اس کی وجہ سے تم کہتے ہو کہ حنزلہ منافق ہو گیا، تب تو ابو بکر بھی منافق ہے، اور دونوں کو اب یہ پریشانی شروع ہوئی کہ یہ ہماری کیفیت جو ہوتی ہے، الگ الگ جو کیفیت ہوتی ہے، اس کا حل کیا ہے، اس کے بارے میں ہم کیا جو ہے سوچیں۔ اور اس کے بعد یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ یہ انسان کی سوچ ہوتی ہے۔ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہیں آپ جانتے ہیں؟ جن کو نہ جانے کتنی مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی، ایک مرتبہ نہیں دیا ہے، پتہ نہیں کتنی مرتبہ دیا ہے، کئی حدیثوں میں یہ بات آئی ہے کہ ان کو جنت کی بشارت ہے۔ لیکن وہ نیکی کا جو جذبہ ہے، آگے بڑھنے کا جو جذبہ ہے، وہ سوچ ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ میرے اندر جو یہ فرق پایا جا رہا ہے
कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहते हैं तो हालत कुछ और होती है, और जब घरों में रहते हैं, अपनी तिजारत में रहते हैं तो हालत कुछ और होती है। ऐसा तो नहीं कि मेरा ही ये मामला है और दूसरे सहाबा हर जगह उनकी वही कैफियत हो तो उनका तो ईमान बड़ा ऊंचा और उनके आमाल, उनके दरजात मुझसे भी ऊंचे। असल उनकी वो सोच है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और दोनों ने ये बात कही कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हंजला तो मुनाफिक हो गया। अब उसके बाद आपने पूछा क्या है, पूरी बात मैं वो दोबारा नहीं आपके सामने पेश कर रहा हूं, वही अपनी जो बात थी वो बयान की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये नेफाक नहीं, ये आयने ईमान है। कहा यही तो ईमान है, इसी को तो ईमान कहते हैं। यही जज्बा तो होना चाहिए ना हर एक के अंदर, यही सोच तो हर एक के अंदर होनी चाहिए। वो सोचे कि मेरे हालात कैसे हैं, वो सोचे अपने बारे में, घर के अंदर घर के माहौल में जो ये बात है कि बीवी बच्चों के साथ जो हंसी खेल मजाक कर लेते हैं, ये भी ईमान ही का हिस्सा है। अपनी तिजारत में जो लगे रहते हैं और जाते हैं और जो है तिजारत करते हैं, जाहिर सी बात है कि जो मस्जिद में बैठे हुए रहेंगे और कहीं बाजार में तिजारत कर रहे होंगे, दोनों कैफियत एक जैसी नहीं हो सकती। लेकिन वो भी ईमान है, वो भी ईमान ही का हिस्सा है। कहा अगर तुम्हारी वो कैफियत जो मस्जिद में रहने के वक्त में होती है, यानी जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होते, अगर वो कैफियत हमेशा रहे, हर वक्त रहे, तब तो फरिश्ते रास्तों में तुम्हें मुसाफा करते फिरेंगे। इंसान हैं हम इंसानों से सिर्फ इतना ही मतलूब है अल्लाह ताला को कि हम जो भी हमें हिदायत दी गई है, जो भी हमें अहकाम दिए गए हैं, जो भी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, उसके रसूल की तरफ से हमें हिदायत मिली है, हमें उसके मुताबिक जिंदगी बसर करनी है। और कमी बेशी वक्त के लिहाज से होती है, कभी ईमान में थोड़ा कमी रहती है, कभी ईमान बहुत बढ़ जाता है। ये हालात रहते हैं ईमान के और ये रहेंगे, यही असल ईमान है, और इसी के मुताबिक मोमिन रहता है, अपनी जिंदगी बसर करता है। क्यों कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब पांच वक्त की नमाज के लिए मस्जिदों में आते हो, तो आपने उसको एक मिसाल देकर के समझाया और मिसाल यह पेश की कि जब आते हो मस्जिद में नमाज के लिए, तो यूं फर्ज कर लो कि तुम्हारे घर के सामने एक दरिया है जो बह रहा है। अगर तुम में से कोई शख्स उस दरिया में पांच मर्तबा रोज नहाता है, गुस्ल करता है, तो कहीं कुछ मैल कुचैल बाकी रह जाएगा? कुछ नहीं बाकी, वो सब जानते हैं कि नहीं रह जाएगा। तो आपने कहा यही मिसाल इन नमाजों की भी है। इसको समझने के लिए थोड़ी सी वजाहत आपके सामने पेश कर रहा हूं कि जब आदमी मस्जिद से निकल गया नमाज पढ़ने के बाद, और ये हुक्म है अल्लाह तबारक व तआला का कि नमाज के बाद जाओ अल्लाह का फजल तलाश करो, जो अल्लाह ने अपना फजल इस दुनिया में रखा है, जाओ मशगूल हो जाओ उसमें, तो अब वो कैफियत नहीं रहेगी जो मस्जिद में थी। ये यकीनी बात है, जो सहाबे किराम ने जिक्र किया वो कैफियत नहीं रह जाएगी। तो फिर क्या है, फिर जब दूसरी अजान हो जाएगी ना, फिर मस्जिद में आ जाओ, फिर मस्जिद में आ जाओ, दोबारा फिर वो कैफियत लौट आएगी। उसके बाद फिर जाओगे, अपने बीवी बच्चों में रहोगे, उनके साथ खेल कूद करोगे, उनके साथ जो भी हंसी मजाक है करोगे, वो कैफियत तो नहीं रहेगी। लेकिन फिर वक्त आएगा, अजान होगी, फिर मस्जिद में आ जाओगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने तो ये निजाम बना रखा है हमारे लिए कि बार बार हमारे अंदर, हमारे ईमान में जब नमाज के बाद बाहर निकलते हैं, थोड़ी सी जो कमी होती है, अल्लाह ताला ने उस कमी को फिर पूरा करने के लिए हमारे लिए सिस्टम रखा है। ये आज ही हमारे एक भाई ने कहा,
कि आप नमाज के थोड़े पाबंदी जो है करने के ताल्लुक से कुछ बात जो है रखिए लोगों के सामने, तो मैंने आपके सामने जो है ये एक बात भी रखी है ये कि ये पांच वक्त की नमाजें जो पाबंदी के साथ मस्जिद में आकर के अदा करें उसका ये एक बड़ा फायदा है। बड़ा फायदा क्या है कि जब हम नमाज के बाद बाहर निकलते हैं, अपने कामों में मशगूल हो जाते हैं, चाहे घर में रहे, चाहे दुकान पे रहे, बाजार में रहे, अपनी तिजारत में है, अपने मुआमलात में है, अपनी ड्यूटी पर है, चाहे जो है हमारा जो है कोई अगर कहीं जॉब है अपने जॉब पर है, जो भी मामला है, लेकिन जब वक्त पर फिर मस्जिद की तरफ आ जाते हैं तो दोबारा से हमारी ओवरहॉलिंग हो जाती है। जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम्हारे घर के पास कोई दरिया बह रहा है, अगर कोई आदमी पांच मर्तबा नहा रहा है, तो क्या कुछ बाकी रह जाएगा? जो कमी थी बदन में वो सब की सब साफ हो जाएगी उस दरिया के पानी से। अल्लाह ताला ने सब निज़ाम बना करके रखा है हमारे लिए, हमारे नफ्स के तज़किए के लिए, हमारे दिल की सफाई के लिए। ये जो हमारे हालात रहते हैं कि कभी हम नेकियां जो है करते हैं और जो है उसके बारे में सोचते रहते हैं तो हमारा ईमान बड़ा हाई होता है, बड़ा ऊंचा होता है उस वक्त, लेकिन कभी दुनियावी मामलात में ऐसे उलझ जाते हैं कि कुछ ना कुछ गफलत हो जाती है। ये जो गफलत का वक्त होता है ये हमारी फिर से जो है वो हमारी ओवरहॉलिंग हो जाती है जैसे ही हम मस्जिद में आ जाते हैं। फिर से हम जो है नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह के लिए खड़े हो जाते हैं, अल्लाह के लिए रुकू करते हैं, उसके लिए सजदा करते हैं। जब ये एहतमाम करेंगे तो याद रखिए कि फिर ईमान की ये कुव्वत जो है बढ़ती रहेगी। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। तो मैं आपके सामने जो हमारा टॉपिक जो मेन बात है वो क्या है कि सहाबा-ए-किराम में नेकी में आगे बढ़ने का जो जज्बा था, जो स्पिरिट थी, जो ये कोशिश करते थे कि मैं सबसे आगे रहूं, मुझसे कोई आगे न पहुंचे, ये जज्बा पैदा करने की जरूरत है। एक मर्तबा जब गज़वे तबूक का, मैंने कई मर्तबा आपके सामने ये हदीस जिक्र की है, लेकिन ये मौका भी है उसको जिक्र करने का, ये टॉपिक ही वही है कि गज़वे तबूक जिसे जैशुल उसरा भी कहा जाता है, यानी बड़ी तंगी का वक्त था मुसलमानों के लिए और बड़ी परेशानी थी, बहुत दूर जाना था जंग के लिए और तैयारी भी कम थी, तो आपने एक आम ऐलान कर दिया सहाबा के दरमियान कि जिसके पास जो कुछ भी है वो ला करके जितना भी पेश कर सकता है अल्लाह के रास्ते में वो ला के सदका खैरात करे। तो उस मौके पर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में ये ख्याल आया, ये वो जज्बा दिखाना चाहते हैं कि आज वो पहला दिन है कि जहां मैं अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी आगे बढ़ सकता हूं नेकी कर। बहुत कोशिश की थी उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने अपने दौर में अपनी जिंदगी में कि वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उन्हों से आगे बढ़ जाए, लेकिन आगे नहीं बढ़ पाते थे। वो जज्बा था एक जो है। तो उस दिन कहते हैं कि मेरे दिल में ये ख्याल आया कि आज तो मौका है, जैसे आज आप कहते हैं गुड अपॉर्चुनिटी, नेकियों के लिए भी मौके होते हैं, जब मौका होता है तो आगे बढ़ना चाहिए का आज मौका। गए अपने घर से अपना आधा माल ला करके, जितना भी था उनके पास आधा माल ला करके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ला करके रख दिया। तो ये चीज अब उनको इस वक्त था कि अब मैं आगे बढ़ सकता हूं अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु वो भी माल लेकर के आए, उनसे पूछा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि कितना लेकर के आए हो, कितना घर में छोड़ करके आए हो? तो कहा कि घर में सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ के आया हूं, बकिया जितना माल था सब आपकी खिदमत में हाजिर कर दिया।
उसके बाद कहते हैं उमर रदी अल्लाह तआला कि अबू बकर नेकी में तुमसे कोई आगे नहीं बढ़ सकता। वो जज्बा था, उसी मौके की बात है ये कि उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हो की बारी आई तो उन्होंने, उनके पास तिजारत का बड़ा माल था उस वक्त, बहुत मालदार सहाबी थे, उनके बारे में आप जानते हैं, इसीलिए उनको उस्मान गनी कहा जाता है। तो सहाबा में ये बहुत मालदार थे, यानी दूसरे सहाबा इनके मर्तबे को नहीं आते थे मालदारी में। तो इन्होंने पूरा तिजारत का जो माल था, सारा माल तैयार था वो शाम जाने के लिए, तिजारत के लिए पूरा ला करके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया। उसके बाद फिर जो है और लेकर के आए, फिर और लेकर के आए, वो लाते जा रहे थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ से वो माल जो है उठा करके, खुश और सबके चेहरे पर इतनी खुशी थी आप सोच नहीं सकते। उसको सहाबी बयान करते हुए कहते हैं कि आपका चेहरा खुशी से दमक रहा था और आप वो माल उठा करके जो है कहते थे कि मा दर्रा उस्मान बादल यौमे मा दर्रा, तो कि आज के बाद उस्मान को कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती, कोई गुनाह इनको नुकसान नहीं पहुंचा सकता, इन्होंने इतनी नेकियां कमा ली हैं, इतनी नेकियां कमा ली हैं। तो ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो जो माल लेकर के आए तो इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई, बड़ी मदद की थी उस मौके पर, और उसका जिक्र खास तरीके से हदीसों में मौजूद है मेरे भाई। तो ये वो जज्बा था उनके पास आगे बढ़ने का जज्बा। ये किस चीज में आगे बढ़ना है? नेकी। और ये जो स्पीड है नेकी की, इसको बाकी रखना होता है और इस जज्बे को पैदा करना होता है। आज यही जो है खुतबे का टॉपिक भी है और यही आप सबसे गुजारिश भी है कि हम सबसे भी मेरे भाइयों यही मतलूब है। हम उनके मर्तबे को तो नहीं पहुंच सकते साहबे कराम के, लेकिन उनके तरीके के मुताबिक तो चल सकते हैं। उनके अंदर जो चीज़ें थी अपने अंदर पैदा करने की कोशिश तो कर सकते हैं। तो हमें भी अपने अंदर नेकियों के वो जज्बात, वो स्पिरिट और नेकी में आगे बढ़ने का वो जज्बा हमें भी अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के अंदर नेकियों में आगे बढ़ने का वो जज्बा पैदा करे। ऐ अल्लाह, हम तेरे नबी के साथियों के मर्तबे को तो नहीं पहुंच सकते, लेकिन ऐ अल्लाह हम अपने दिलों में तेरे नबी की और तेरे नबी के साथियों की मोहब्बत रखते हैं। तो हमें ऐ अल्लाह हमारा हश्र भी इन्हीं लोगों के साथ कर क़यामत के दिन फरमाना। आमीन। अक़ुल क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मोमिनीन فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وربنا حليم.